एग्जाम्पल मियाँ बीवी के बीच में सास बोल रही है, ये सबसे बड़ा एक मुद्दा होता है कि भाई सास बीच में आती है, तो वहाँ पे आदमी की जिम्मेदारी बनती है औरत को ये समझाना कि मेरी मम्मी का नेचर ऐसा है, उनका दिल बुरा नहीं है। आदमी को समझना पड़ेगा कि उसको औरत को क्या समझाना है। आदमी को अपनी माँ को समझाना पड़ेगा कि मम्मी ये कई बातें ऐसे होती हैं जो एक स्त्री सिर्फ अपने पति पत्नी के बीच में रखना चाहती है, वो नहीं चाहती कि कोई तीसरा इंसान आके उस बारे में बात करे। तो उस आदमी को अपनी माँ को भी संभालना है, अपनी बीवी को भी संभालना है, और उस माँ को ये समझना पड़ेगा कि अगर बच्चों की अपनी गृहस्थी है तो मुझे उसमें बीच में नहीं पड़ना चाहिए, जब मैंने अपनी गृहस्थी के टाइम पे किसी और की नहीं सुनी तो, क्योंकि वो भी